फुल दे देता हूँ। ये निकले अंदर से। सही ना। आपको कैसा फील हो रहा है काम करते हुए? अच्छा। क्या बनाते समझ में नहीं आते, लेकिन कुछ तो बनाते। चल बाबू, नहीं समझो। कैसे लगाते हैं? ये दिन याद रहेगा ना धनी। हाँ। चल उड़िया में बोल दे, ये दिन याद थी बा। बोल देना कुछ तो बोल। नहीं तो ये हमारा काम कंप्लीट होने वाला है, थोड़ा सा ही बाकी है ना। ये देख सकते हो, बनने के बाद हम लोग दिखाएंगे फाइनली क्या होगा। ये